अस्सलामुअलैकुम क्यूट मदर्स। आज मैं आपको छोटे बच्चों के नज़ला, ज़ुकाम और हल्की खांसी के लिए बहुत ही नरम, हल्का और महफूज सा कावा बताने वाली हूँ। सबसे पहले आधा कप पानी लें, इसमें चुटकी भर सौंफ और चुटकी भर अजवाइन डाल दें। अब इसे 2 से 3 मिनट हल्की आंच पर उबालें और गैस बंद कर दें। पानी को थोड़ा सा ठंडा होने दें। अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है तो इसमें आधा चम्मच शहद भी मिला दें। फिर बच्चे को सिर्फ 2 से 3 चम्मच ही पिलाएं। ये कावा गला नरम करता है, बलगम को पिघलाता है और नज़ला खांसी में बहुत आराम देता है। दिन में 2 बार पिलाना काफ़ी है।